अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज का विलाग बहुत मज़े का विलाग हो सी। अज असा तो लिखा सू पोल्ट्री फार्म, यानी कि पोल्ट्री फार्म दे भाई चूजा किमें पलदा है, किमें खांदा है, किमें पींदा है, किमें पानी पींदा है, कितों फीड खांदा है, तो के हिसाब किताब होंदा है। थोड़ा सारी सैसों तो वीडियो ज़रूर एंड तक देखनी है। तो उस बाद लाइक शेयर फॉलो लाजमी करे सो मुकम्मल बराबर पूरी वीडियो इन दिखाए सो पूरे शेड दी चूज़ा भी थोड़ा दिखाए सो किमें तैयार थींदा है, किमें आंदा है, किमें लांदा है। फ़िलहाल इतना ही काफ़ी है।